अस्सलाम वालेकुम जी। एयर का न्यू मॉडल है, 2026 मॉडल है, 20 MPS सिल्वर कलर में। न्यू मॉडल है 2026 का, 20 MPS। उस हायर का वो ओवन जिसका मैं आपको आज रिव्यू दे रहा हूँ। हायर 20 लीटर, ठीक है, बहुत खूबसूरत सिल्वर कलर में है, ब्लैक डोर है, ये पुश सिस्टम है, ये इसकी प्लेट, ये इसका वारंटी कार्ड हायर कंपनी का, ओके। मॉडल नंबर HMW 20 MPS, लेटेस्ट मॉडल है, 20 लीटर में। बहुत अच्छा ओवन है। अगर आप अपने घर के लिए एक अच्छा ओवन लेना चाहते हैं तो मेरा आपको मशवरा है हायर का 20 MPS मॉडल ये ले लें। आउट क्लास है, बहुत ज़बरदस्त है। VVIP क्या हाल है? ठीक है, आपका होस्ट गुलाम शबीर। आज की इस वीडियो में आपको मैं एक ऐसी प्रोडक्ट का रिव्यू दे रहा हूँ जो इस टाइम हमारे तमाम फैमिलीज़ में ज़रूरत बन चुकी है। उसके बगैर हमारा किचन, हमारा घर अधूरा है, क्योंकि हमारे यहाँ 90% गैस की शॉर्टेज है और खाना पीना जो है वो तो खाना ही है। अब आपने फ्रिज में रखा हुआ है या फ्रिज से बाहर है और आपकी गैस नहीं है और वो खाना ठंडा है, तो आपने उसको कैसे खाना है गर्म करके? तो आपके पास जो एक तरीका है वो है माइक्रोवेव ओवन। तो आज का जो इस वीडियो का मकसद है वो एक माइक्रो ओवन है, और वो भी उस कंपनी का है जो पाकिस्तान के साथ साथ पूरी दुनिया में बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत फेमस है। पाकिस्तान में भी टॉप पे है, नंबर 1 पे है। तो आज जो मैं बात कर रहा हूँ वो एक हायर कंपनी का माइक्रोवेव ओवन है, 2026 का लेटेस्ट मॉडल है, ठीक है। 20 लीटर में है, जो फैमिली साइज़ है। 90% वो ये साइज़ सेल होता है। बहुत अच्छा ओवन है। अगर आप अपने घर के लिए एक अच्छा ओवन 20 लीटर का लेना चाहते हैं तो मेरा आपको मशवरा है कि 20 MPS मॉडल है, सिल्वर कलर में है, बहुत VIP है, हायर कंपनी का है, 20 लीटर है। इंशाल्लाह जब ये ओवन आप देखेंगे आपको लगेगा कि आपके होस्ट गुलाम शबीर भाई ने जिस ओवन का रिव्यू दिया है वो वाकई आउट क्लास है। प्राइस भी बहुत रीज़नेबल है, क्वालिटी बहुत अच्छी है, ठीक है। तो इंशाल्लाह मेरी कोशिश रहती है कि अपने व्यूअर्स तक हर उस प्रोडक्ट का रिव्यू दूँ जो आला क्वालिटी का। तो ये जो रिव्यू है ये एक माइक्रोवेव ओवन का है। माइक्रोवेव ओवन ये बहुत अच्छा है, 20 लीटर है। मॉडल नंबर भी अभी मैं आपको सारा ओपन करके इसे इनबॉक्स करते हैं, आपको दिखाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अपने गुलाम शबीर को इजाज़त दें। मेरी आपसे गुजारिश है, मैं तमाम वीडियो को आखिर तक देखें, लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर करें। प्लीज़ सपोर्ट करें अपने शबीर भाई को। मेरी कोशिश रहेगी कि मैं अपने व्यूवर्स के लिए कुछ करूँ, तो मैं करता रहूँगा। आप मुझे सपोर्ट करें, आप मुझे हिम्मत दें। आपकी मेहरबानी। खुदा हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।